हरी भरी पहाड़ियों से घिरा एक शांत जंगल था। पेड़ों पर पक्षियों का बसेरा, नदियों में झिलमिलाती धूप और चारों ओर प्रकृति की सुगंध फैली रहती थी। उसी जंगल में एक चतुर, खुशमिजाज और बोलने वाला तोता रहता था, जिसका नाम था मिट्ठू। मिट्ठू अपनी मीठी बोली और दूसरों की मदद के लिए पूरे जंगल में मशहूर था। वह हर सुबह ऊंचे पेड़ की टहनी पर बैठकर सूरज का स्वागत करता, सुप्रभात जंगल कहता और सबके चेहरे पर मुस्कान ले आता। उसी जंगल के दूसरे छोर पर एक भेड़िया रहता था, शेरू। लेकिन नाम के उलट शेरू न तो डरावना था और न ही क्रूर। वह अकेला था। उसका कोई झुंड नहीं था, कोई साथी नहीं था। बचपन में उसने अपने परिवार को खो दिया था और अब वह बस शिकार से पेट भरता और फिर पेड़ के नीचे जाकर शांत बैठ जाता। जंगल के जानवर उससे डरते थे, जबकि वह खुद किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था। भाग 2 पहली मुलाकात। एक दिन मिट्ठू खाने की तलाश में नीचे उतरा। उसे कुछ मीठे फल दिखे जो नदी किनारे गिरे हुए थे। जैसे ही वह उन्हें खाने लगा, अचानक झाड़ियों में खड़खड़ाहट हुई। वह डरकर उड़ने ही वाला था कि झाड़ियों से शेरू भेड़िया बाहर आया। मिट्ठू कांप उठा, अरे बाप रे, ये तो भेड़िया है। अब तो गया। शेरू ने उसे देखा और धीरे से कहा, डर मत, मैं तुझे नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। मिट्ठू हैरान था, तुम मुझे नहीं खाओगे? भेड़िया मुस्कराया, नहीं, मैं भूखा नहीं हूं, बस प्यासा हूं। ये नदी देखकर आया था। मिट्ठू को विश्वास नहीं हुआ, लेकिन उसने देखा कि भेड़िया सच में बस पानी पी रहा था। उस दिन दोनों ने कुछ नहीं कहा, लेकिन जाते जाते मिट्ठू बोला, तुम उतने बुरे नहीं जितना सब कहते हैं। शेरू ने हंसकर कहा, और तुम उतने छोटे नहीं जितना दिखते हो। वहीं से एक नई शुरुआत हुई। भाग 3 धीरे धीरे बढ़ती दोस्ती। अगले कुछ दिनों में मिट्ठू रोज उसी जगह आता। कभी फल लाता, कभी बात करता। शेरू पहले चुप रहता, लेकिन फिर वह भी बातें करने लगा। मिट्ठू आसमान की बातें करता, ऊपर से सब बहुत सुंदर दिखता है। शेरू जमीन की बातें करता, नीचे रहकर सब संभालना आसान नहीं होता। दोनों एक दूसरे के अनुभवों से सीखते। मिट्ठू को भेड़िए की ताकत और सच्चाई पसंद थी, जबकि शेरू को तोते की समझदारी और मस्ती अच्छी लगती थी। धीरे धीरे उनकी दोस्ती जंगल की नई कहानी बन गई। अब कोई भी जानवर उन्हें देखकर हैरान होता, भेड़िया और तोता साथ में। यह तो चमत्कार है, मुश्किलों का सामना। एक दिन जंगल में इंसान आ गए। वे पेड़ काटने लगे, जानवरों को डराने लगे। सारा जंगल अफरा-तफरी में था। तोता डर से उड़कर अपने पेड़ पर छिप गया और भेड़िया दूर पहाड़ी की ओर भाग गया। रात हुई, तोता बहुत उदास था। उसने सोचा, शेरू कहाँ होगा? वह अकेला होगा। वह हिम्मत जुटाकर नीचे आया और अपने पंख फड़फड़ाते हुए भेड़िए को ढूंढने लगा। काफी खोज के बाद उसने देखा कि भेड़िया जाल में फंसा हुआ था। मिट्ठू घबराया, शेरू, मैं आ रहा हूं। भेड़िए ने कहा, मिट्ठू, भाग जा, इंसान सुबह लौटेंगे। लेकिन तोते ने कहा, दोस्ती छोड़कर उड़ नहीं जाऊंगा, दोस्ती की ताकत। तोते ने अपनी चोंच से जाल की रस्सियां काटनी शुरू की। वह छोटा था, पर उसका हौसला बड़ा था। कई बार उसके पंख उलझे, पर वह हार नहीं मान सका। धीरे धीरे उसने जाल इतना ढीला कर दिया कि शेरू बाहर निकल आया। शेरू ने आकाश की ओर देखा, मिट्ठू, तू सच में मेरा सच्चा दोस्त है। मिट्ठू मुस्कराया, दोस्ती बड़ी ताकत होती है, भेड़िए भी इसे नहीं तोड़ सकते। दोनों ने मिलकर बाकी जानवरों को भी चेताया। तोते ने ऊपर से देखा कि इंसान सुबह लौट रहे हैं, तो उसने आवाज लगाई, उड़ो, सब उड़ो। भेड़िए ने नीचे से गर्जना की, भागो, सुरक्षित रहो।
जंगल के जानवरों ने मिलकर इंसानों को डराकर भगा दिया। उस दिन से जंगल में कोई इंसान लौटकर नहीं आया। खुशी का अंत। अब मिट्ठू और शेरू जंगल के हीरो बन गए। हर जानवर उन्हें देखकर खुश होता। देखो सच्ची दोस्ती कैसी होती है। एक उड़ता है, दूसरा दौड़ता है, लेकिन दिल एक है। मिट्ठू रोज सुबह शेरू के पास उड़कर आता। दोनों नदी किनारे बैठते, बातें करते और सूरज उगने का इंतजार करते। शेरू कहता, अगर तू न होता तो मैं शायद हमेशा अकेला रहता। मिट्ठू हंसकर कहता, और अगर तू न होता तो मुझे कभी पता नहीं चलता कि जमीन पर भी सच्चे दिल वाले रहते हैं। जंगल फिर से खुशहाल हो गया। पेड़, पक्षी और जानवर सब मिलजुल कर रहने लगे। तोता और भेड़िया अब एक दूसरे के परिवार जैसे थे। हर शाम मिट्ठू गाता, दोस्ती ना देखे रंग ना रूप, बस देखे दिल का सच्चा स्वरूप। कहानी की सीख। सच्ची दोस्ती जात, रूप या ताकत नहीं देखती। जब दिल साफ होता है तो सबसे भिन्न जीव भी एक दूसरे के अपने बन जाते हैं। भेड़िए की ताकत और तोते की समझ, यही सच्ची मित्रता का प्रतीक है। अंत में जंगल में जब भी कोई बच्चा किसी नए दोस्त से डरता था तो बुजुर्ग जानवर कहते थे, डर मत, मिट्ठू और शेरू की तरह दोस्ती निभा, फिर दुनिया तेरे साथ होगी। और इस तरह तोता और भेड़िया बन गए जंगल की सबसे प्यारी जोड़ी, जो सिखाती है कि सच्ची दोस्ती पंखों से नहीं, दिल से उड़ती है। Subscribe to my channel.